अस्सलामुअलैकुम। आमना रेहान व्लॉग्स में आप सबको वेलकम करते हैं। अल्लाह पाक आपको हमेशा सेहत व तंदुरुस्ती दे, आमीन सुम्मा आमीन। आज मैं आप लोगों के लिए घर की होम रेमेडी लेकर आई हूँ, जिसके बहुत से फ़ायदे हैं। आपको पता है आजकल सर्दियाँ स्टार्ट हो गई हैं, तो कितनी ज़्यादा स्मोक फैल रही है, जिसकी वजह से बच्चों में ना चेस्ट इन्फेक्शन बहुत ज़्यादा हो रहा है, फ्लू हो रहा है, बुखार हो रहा है, उनको कफ़ हो रही है, जिसकी वजह से हर छोटा-बड़ा ना अफ़ेक्ट हो रहा है इस मौसम की वजह से। तो बाज़ दफ़ा हम लोग इतना परेशान हो जाते हैं कि डॉक्टर्स के पास भागते हैं, तो कुछ समझ नहीं आती। लेकिन जैसे कि हमारे घर में बुज़ुर्ग भी हैं बच्चों के साथ-साथ, ये बहुत सेंसिटिव होते हैं। इन लोगों को ना मेडिसिन सूट नहीं करती, फिर डॉक्टर्स इंजेक्शंस पे ले आते हैं। तो जो मैं आपके लिए आज होम रेमेडी लेकर आई हूँ, इसके थ्रू इंशाल्लाह 2 दिन के अंदर मैं आपको यकीन दिला रही हूँ कि 2 दिन के अंदर आप लोगों की कफ़ सारी ठीक हो जाएगी और आप मुझे दुआएँ देंगे कि इतनी अच्छा। ये आपको मैं एक सीक्रेट बताने जा रही हूँ, सर्दियों में इसे अपने घर में बनाएँ और इससे फ़ायदा उठाएँ। चलिए तो स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यहाँ पर एक हम लोग ना पैन लेंगे, जिसमें हम लोगों ने ये सारा ना कहवा बनाना है। तो ये पैन ले लिया यहाँ पर, और इस जग में मैंने ना 2 लिए हैं। ये चारकोल, इंस्टेंट चारकोल मेरे पास है, और ये मेरे पास मेथी दाना है। और यहाँ पर हम लोग लेंगे मैश मलट्ठी। मसलन ये मलट्ठी है, ये हमारे पास ना पाउडर फॉर्म में है, दरदरी सी। और ये हमारे पास काली मिर्च है। जी, तो यहाँ पर हम लोग ना 2 गिलास पानी लेंगे। इसको ना बॉइलिंग पॉइंट पे हम लोगों ने लेके आना है। जैसे ही हमारा पानी बॉयल होगा, उसके बाद में जैसे-जैसे स्टेप बाय स्टेप आपको बताऊँगी, वैसे आपने इसको फ़ॉलो करना है। पानी हमारा बॉयल हो चुका है। यहाँ पर ना मेथी दाना मैंने लिया है, ये 1 टीस्पून है, इससे ज़्यादा नहीं आपने लेना। तो इसको हम लोग इसमें डालेंगे और इसको अच्छे करेंगे मैक्सिमम 1 मिनट तक, पहले जब तक इसका उबाल आता है ना सही तरह। फिर हम लोग दूसरे इसके स्टेज की तरफ चलते हैं। कोशिश कीजिए मेथी दाना साफ़ हो। देखिए जी, मेथी दाना जो हमने डाला था वो कितने अच्छे से बॉयल हो गया, और इसका कलर भी आ गया। मैक्सिमम ये ना 1 से डेढ़ मिनट लगा है, ज़्यादा नहीं। तो अब इस स्टेज पे लोग इसके अंदर ये हमारे पास मैशमलट्ठी है, ये हमारे पास 1 चम्मच है भर के। पाउडर फॉर्म में आप लोगों ने इसको कह के लेना है। अगर आपको लोगों को नहीं मलट्ठी मिल रही ना, मैशमलट्ठी, आपने मलट्ठी लेनी है और इसको घर में लाके ना दरदरा सा पीस लेना है, पाउडर फॉर्म में बनाना है। तो यहाँ पे मैश मलट्ठी हम लोगों ने डाल ली है। अब इसे हम लोगों ने ना पकने देना है तकरीबन 2 मिनट के लिए। जैसे ही हमारा ना कहवा पकना शुरू हो जाएगा। अच्छा, कुछ लोगों को मलट्ठी नहीं पता कि वो कैसी होती है, तो ये मैं आपको दिखा रही हूँ कि मलट्ठी ऐसी होती है। अगर आपको कहीं समझ ना आए तो आपने ये चीज़ की याद रखनी है। कहवा पक रहा है हमारा। यहाँ पर हमारे पास काली मिर्च है। यहाँ पर हम लोगों ने ना ब्लैक पेपर के 21 दाने गिन के लेने हैं। 21 दानों से ज़्यादा नहीं लेना, ना कम लेना है। 21 दाने हम लोगों ने लेने हैं। ये भी एक शिफ़ा है, ये भी एक टोटका है। आप लोग याद रखिएगा कि ना जितने मैंने दाने बताए ना, आपने इससे कम या ज़्यादा नहीं लेना। 21 मैंने इसमें ब्लैक पेपर लिए हैं, 21 दाने काली मिर्च के। इसे अब पकने देना है। तकरीबन पकते हुए हमारे पास ना 5 मिनट हो गए हैं। तो यहाँ पे मेरे पास चारकोल है। ये इंस्टेंट चारकोल है। ये ना हो कि आप वो जो कोयले जलाए हुए होते हैं, लाइक बारबेक्यू वाले, वो उठा के डाल दें। आपने इंस्टेंट चारकोल लेना है, इसमें डालना है। ये वॉश होता है और इसको अब हम लोगों ने ना पकने देना है। तकरीबन जब हमारा ना ये कहवा बनकर 1.5 गिलास रह जाएगा, 1 से 1.5 गिलास, तब तक इसे हल्की आंच पे आपने पकाना है। माशाल्लाह हमारा कहवा काफ़ी ज़्यादा पक चुका है। अब यहाँ पर मैंने ना 1 चाय का चम्मच आटा लेना है। जी हाँ, हमने आटा लेना है। आटा इसमें डालेंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर देना है। और इसको फ़ौरन हम लोगों ने ना इसका फ्लेम, इसको जैसे ही हम लोग मिक्स करेंगे ना, तो इसके फ़ौरन बाद हम लोगों ने 10 सेकंड बाद ना इसका फ्लेम ऑफ कर देना है। तो इसे अच्छे तरीके से हिलाइएगा। ये बड़ी अच्छी रेमेडी है, आप अब इससे बच्चों को, बड़ों को दें। आप लोगों को मैं यकीन दिला रही हूँ, इसके इतने फ़ायदे हैं ना। जितनी मर्ज़ी पुरानी से पुरानी खांसी होगी, नज़ला ज़ुकाम होगा, रनिंग होता है, कुछ ड्राई वाला होता है, वो सब कुछ आपका ठीक हो जाएगा। और इसके इतने फ़ायदे हैं कि मैं आपको बयान ही नहीं कर सकती। अब इसको हम लोग ना आग बंद कर दी है। इसको मैंने छान के ना एक और बर्तन में निकाल ली है। अब इसे आप साइड पे रख लें। इसे आपने सुबह आधा कप सुबह लेना है, और आधा कप ही इसे हम लोगों ने ना
रात को लेना है सोने से पहले और नेक्स्ट डे भी सुबह या तो नाश्ते के बाद आप इसे ले लेना नीम गरम सा। बच्चों को भी दें, इसके इतने फ़ायदे हैं, इतना मज़े का इसका टेस्ट है। ये सेहत के लिए भी बहुत बेहतरीन है, डॉक्टर के पास जाने की अब ज़रूरत नहीं है आपको। आपको ये घर में बनाना है और अपने बच्चों को, बड़ों को, खुद भी पीना है। मैं अपनी फैमिली में भी यही देती हूँ। अगर आपको ये मेरी रेमेडी पसंद आई हो, फ़ायदा हो तो प्लीज़ डू लाइक एंड सब्सक्राइब माय चैनल और अपना अच्छा-अच्छा फीडबैक दिया करें। इंशाल्लाह और भी चीज़ें लेके आपके लिए होंगे। अल्लाह हाफ़िज़।